तो हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी वीडियो का नॉइज कैसे इरेज कर सकते हैं। जैसे कि होता है कि कहीं वीडियो शूट कर रहे हैं तो उसमें आगे से साउंड कहीं से बगल से आ जाता है, तो उसको इरेज करने के लिए कैसे, कौन सा एप्लीकेशन यूज होता है, कैसे उसको इरेज करते हैं, मैं वो आज आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि अगर आपके पास कोई महंगा माइक है तो उसमें आपका नॉइज का इरेज करने के लिए उसी में दिया हुआ रहता है, उसको म्यूट करने के ऑप्शन दिया हुआ रहता है महंगा माइक है तो। अगर आप डायरेक्ट फोन से बना रहे हैं या आपके पास ऐसा कोई सेटअप नहीं है कोई भी महंगा, तो आपका नॉइज आ ही जाता है अगल बगल से। तो उसको इरेज करने के लिए मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कौन सा एप्लीकेशन से आप अपने नॉइज को इरेज कर सकते हैं वीडियो से बिल्कुल एकदम क्लियर। आपका सिर्फ वॉइस रहेगा और अगल बगल का जितना भी वॉइस इसमें आएगा वो हट जाएगा, नॉइज को इरेज कर देगा। उस एप्लीकेशन में सारा नॉइज हट जाता है। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने वीडियो का नॉइज कैसे इरेज कर सकते हैं, कौन सा एप्लीकेशन आपको यूज करना है, कौन सा एप्लीकेशन यूज करना पड़ेगा। तो मैं आज आपको बताता हूँ अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे। पहले आपको काइन मास्टर एप्लीकेशन को ऑन करना होगा। काइन मास्टर एप्लीकेशन को ऑन करने के बाद मैंने एक वीडियो को शूट करके रखा है, आपको सिर्फ बताने के लिए मैंने उस वीडियो को शूट किया है। उसमें नॉइज को अलग से डाला है मैंने, जो आपको सिर्फ बताने के लिए, आपको दिखाने के लिए जो कैसे उसका नॉइज इरेज हो सकता है, कैसे होगा। तो हम यहाँ 16:9 का रेशियो सिलेक्ट कर लेते हैं। पहले यहाँ सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम उस वीडियो को लेंगे जिस वीडियो में हमें नॉइज को इरेज करना है। तो यहाँ से हम मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो भी हमने शूट करके रखा है उस वीडियो को हम यहाँ से ले लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं चालू करके दिखाता हूँ इसमें कितना आपको नॉइज आएगा। तो आपने देख लिया कि इसमें कितना नॉइज मेरा भरा हुआ है। तो इसको इरेज करने का ऑप्शन कहाँ से आता है, कैसे होता है, मैं वो आज आपको बता रहा हूँ। तो सिंपल से आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से वीडियो पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से सेटिंग दिया हुआ है, यहाँ से सेटिंग में आपको नॉइज रिमूवर पे जाना है। नॉइज रिमूवर पे जाने के बाद आपका जितना भी वीडियो में नॉइज आएगा सारा सारा बैकग्राउंड नॉइज आपको इरेज करके दे देगा और सिर्फ आपका आवाज एकदम क्लीन रहेगा इसमें। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको नॉइज रिमूवर पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए हमारे इरेज कर दिया नॉइज को, जो सारा रे रिमूव करके हमें दे दिया। अब इसको मैं चालू करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें हल्का सा भी नॉइज नहीं बचा हुआ है, सारा नॉइज को ये रिमूव करके दे चुका है मेरा, एकदम क्लीन वीडियो आ चुका है। तो आप भी ऐसे ही अपने वीडियो का नॉइज इरेज कर सकते हैं। आपके पास अगर महंगा सेटअप, महंगा मोबाइल, महंगा माइक नहीं है तो आप अपने नॉइज को एप्लीकेशन के थ्रू भी रिमूव कर सकते हैं। अगर आपको नहीं रखना है नॉइज को, ऐसा भी वैसा नॉइज आ रहा है तो आप अपने नॉइज को इस एप्लीकेशन के थ्रू रिमूव कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करके जाएं।